तो कल मैं जितनी ज़्यादा खुश थी आज मैं उससे भी ज़्यादा दुखी हूँ। ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए, अपनी भी नज़र रख सकती है अपनी खुशी को। हेलो गाइस, तो आज मेरा बिल्कुल भी अच्छी किस्मत नहीं है क्योंकि आज मैं पूरी तरह से भीग चुकी हूँ बारिश में। चलिए मेरे शूज़ के अंदर पानी चला गया और मुझे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा है इस बारिश पे। कोई फ़ायदा नहीं है, तुम जितना मर्जी छाता लेके जाओ। वैसे तो मुझे बारिश बहुत पसंद है लेकिन बस घर के अंदर बैठे रहो। अच्छा मेरे शूज़ धुल गए सारे। तो मैं पहुंच गई हूँ घर। बाय बाय।